नेकी छोटी या बड़ी नहीं होती, नेकी नेकी होती है। नेकी करने के लिए पैसों की ज़रूरत नहीं होती, उसके लिए जज्बा चाहिए होता है। जिस तरह आप देख रहे हैं, ये दो मटके हैं पानी के और ये गिलास रखा हुआ है यहाँ पे, और ये जिस बाबा जी ने यहाँ पे रखे हैं, मैं उनसे आपको मिलवाती हूँ कि देखें उन्होंने, ये सदका जारिया है। सुबह को ये घड़े भी इनको बोलते हैं, मटके भी बोलते हैं, ये पानी का भर देते हैं। पानी इसलिए भरते हैं कि यहाँ से आते जाते जो मुसाफिर गुजरते हैं वो यहाँ से पानी पी सकें। तो देखें उनको कितना सवाब होगा, अल्लाह ताला उनको इस चीज़ का ढेर सारा अजर दे। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई है, सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ। आप भी इस तरह की छोटी छोटी नेकियाँ जो हैं ज़रूर किया करें, ताकि हमारे लिए अल्लाह पाक आसानियाँ पैदा कर सके। गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो अभी मैं आपको ले कर चलती हूँ बाबा जी के पास। की नाम है तुम्हारा? मेरा नाम जी मोहम्मद शफी है। मोहम्मद शफी, बाबा जी किथे रहंदे हो? मैं जी फतेह खान बाजार च रहना हूं। अच्छा, अंजुम ग्रॉसरी के। अच्छा, तुसी डेली इथे मास्क सेल करन आंदे हो? हां जी। किन्नी की दिहाड़ी लग जांदी है? आज जी 250 रुपया बच जांदे। 250 रुपया बचदा है दैया? किन्ने बच्चे आ तुम्हारे? मेरे जी माशाल्लाह 5 बेटे ने। अच्छा। 3 शादी शुदा ने। अच्छा। वो अपने अपने घर से गए ने। अच्छा। एक बच्ची है मेरी छोटी। अच्छा। दो बच्चे ने। सही है। असी यानी के 5 गेमियां जी। अच्छा। अलादा किराए दे मकान मेरे को। किराए दे मकान आ जी। ते बाबा जी जेड़े तोड़े बच्चे ने, वो तोड़ा ख्याल नहीं कर दे? बात जी जिन्हां दी शादी हो गई फिर किसे कर दे? हां, अपने बच्चियां ने सोच दे ने। सही गल है। किन्नी उम्र है तोड़ी? मेरी जी 63 साल उम्र है। 63 साल उम्र आ। ते बाबा जी बहुत ज़्यादा गर्मी पैंदी है, इन्नी ज़्यादा गर्मी है कि इस टाइम शाम दे 7 बज गए, हले भी इन्नी कु गर्मी है, हबस आके बैठिया नहीं जाता। ते तुसी ए देखो, आ बाबा जी दी छोटी जी दुकान आ, इत्थे रोड दे उत्ते बैठ के मास्क सेल करदे आ। इत्थों गुजरदी पई सी, मेरी नज़र पई ते मैं कहा बाबा जी दा हाल अहवाल पुछ लैनी आ। ते जेड़े तुहाडे बच्चे आ, बेटे आ तुहाडे, ओह की काम करदे? मजदूरी करदे ने, मेहनत मजदूरी, बस मेहनत मजदूरी करदे। ये मास्क फिर ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਬੱਚੇ ਲੈ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਆ? ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੀ ਆਪ। ਅੱਛਾ, ਅਜ਼ਾਨ ਹੋ ਜੇ ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ। ਮਗਰਬ ਦੀ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਈ ਆ, ਅਜ਼ਾਨ ਹੋ ਜੇ। ਅਜੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਅਰਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਸਕ ਸੇਲ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ? ਮੈਨੂੰ ਜੀ 2 ਸਾਲ ਹੋਏ ਨੇ। 2 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ। ਅੱਛਾ, ਪਿਛਲੀ ਗਰਮੀਆਂ ਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਦੂਸਰਾ ਸਾਲ ਨੂੰ। ਦੂਸਰਾ ਸਾਲ ਮਸਲਸਲ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਜੇ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਕਦੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠਦਾ, ਕਦੀ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਗੇਟ ਕੋਲ। ਅੱਛਾ, ਜਗ੍ਹਾ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਜੀ? ਕਮੇਟੀ ਵਾਲੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬੈਣ ਦਿੰਦੇ, ਬੈਠਣੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਸਹੀ ਗੱਲ ਆ। ਤੇ ਸਾਡੀ ਆਂਟੀ? ਉਹ ਸਾਰੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਘਰ? ਮੈਂ ਜੀ 9 ਵਜੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਸ਼ਾ ਦੀ ਅਜ਼ਾਨ ਤੇ। ਰਾਤ ਦੇ 9 ਵਜੇ? ਤੇ ਫਿਰ ਪੈਦਲ ਜਾਂਦੇ ਜੇ? ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਥੇ ਘਰ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਸਵੇਰ ਫਿਰ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਆਂਦੇ ਜੇ? ਸਵੇਰ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਮੈਂ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 4 ਵਜੇ ਆਂਦਾ। ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 4 ਵਜੇ ਆਂਦੇ ਜੇ? ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਸਕ ਮਿਲਦਾ ਪਿੱਛੋਂ, ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਸੇਲ ਕਰਦੇ? ਇਹ ਜੀ ਸਾਨੂੰ 150 ਰੁਪਏ ਦਾ ਡੱਬਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ। ਕੁਝ 120 ਦਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ। ਉਹ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ 5 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਹਾਂ, 4-5 ਰੁਪਏ। ਹਾਂ ਜੀ, ਹਾਂ ਜੀ। ਉਹ ਫਿਰ ਅਸੀਂ 10 ਰੁਪਏ ਦਾ ਵੇਚਦੇ। 10 ਰੁਪਏ ਦਾ ਸੇਲ ਕਰਦੇ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਮਾਸਕ ਸੇਲ ਹੋਏ ਆ ਤੁਹਾਡੇ? ਮੇਰੇ ਜੀ ਤਕਰੀਬਨ 170 ਰੁਪਏ ਹੋਏ ਨੇ। 170 ਰੁਪਏ? ਤੇ ਡੇਲੀ ਇੰਨੇ ਕੀ ਬਣਦੇ? ਹਾਂ ਜੀ। ਹਾਏ, ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ? ਕੀ ਕਰੀਏ ਜੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਹਾਂ, ਬੁੱਢੇ ਬੰਦੇ ਹਾਂ। ਸਹੀ ਗੱਲ, ਜਗ੍ਹਾ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਚਲੋ। ਹਾਂ, ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਦੀ ਇਦਾਂ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕੋਈ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ, ਦੇਖਣ ਵੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਇੰਨੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੰਨੀ ਗਰਮੀ 'ਚ ਆਪਣੀ ਹੱਕ ਹਲਾਲ ਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਕਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਕਿਸੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ? ਹਾਂ ਜੀ, ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੇ ਬੜੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨੇਕ ਬੰਦੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਲੰਘਦੇ ਹੋਏ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਆ। ਚਲੋ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਆ। 63 ਸਾਲ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਉਮਰ ਆ, ਨਾਮ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ਫੀ ਆ। ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਾਸਕ ਸੇਲ ਕਰਦੇ ਆ। 170 ਰੁਪਏ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਮਾਏ ਆ, ਤੇ ਮਗਰਬ ਦੀ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਚੱਲਿਆ, ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਕਿ ਦੇਖੋ ਰਿਜ਼ਕ ਹਲਾਲ ਕਮਾ ਰਹੇ ਆ, ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਰਾ ਦਿਨ, ਤੇ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਦਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪੇਟ ਪਾਲਦੇ ਆ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਵਾ, ਉਹ ਸ਼ਾਦੀ ਸ਼ੁਦਾ ਵਾ? ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਛੋਟੀ ਹੈ ਜੀ, ਦੋ ਸ਼ਾਦੀ ਸ਼ੁਦਾ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਹਾਂਜੀ। ਦੋ ਸ਼ਾਦੀ ਸ਼ੁਦਾ ਨੇ, ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਘਰ ਹੁੰਦੀ ਆ? ਹਾਂਜੀ।
अच्छा वो बच्ची है, छोटी है। अल्ले छोटी है। हेलो बिस्मिल्लाह पढ़ो, अल्लाह पाक बरकत पावे 5,000 रुपए। आमीन आमीन इंशाल्लाह ताला। अल्लाह ताला तुहानू भी सेहत दवे, जिंदगी दवे। कोशिश करांगे दोबारा भी नंगदे टपदे तुहाडी जिन्नी मदद हो सकी जरूर करांगे। अल्लाह पाक आपको भी सेहत दे, जिंदगी दे। ये 1,000 रुपए आपकी बेटी के लिए है, ठीक है? उनको दे दीजिएगा, वो खुश हो जाएगी, बाबा पैसे लेके आए हैं। हाँ जी ठीक है, मैं चलती हूँ, अपना ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया उन बहन भाइयों का जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं और गरीबों का ख्याल करते हैं। अल्लाह ताला आपको जिंदगी दे, तंदुरुस्ती दे। आमीन परेशानियों से। आमीन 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 सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक बाबा जी की सारी दुआएं कबूल करे और ये सब दुआएं जो हैं ये देखने वाले बहन भाइयों के लिए हैं। ये ओवरसीज जो हमारे पाकिस्तानी बहन भाई हैं जो कतरा कतरा जमा करके इस तरह के जो हमारे हकदार बाबा जी हैं उन तक हम उनकी दी हुई अमानतें पहुंचाते हैं। अल्लाह पाक उनका दिया हुआ कबूल करे। बहुत शुक्रिया, खुश रहें, खुशियां बांटें। अल्लाह दे हवाले बाबा जी, अल्लाह हाफिज कर दें। अल्लाह हाफिज। ठीक है, मेरी बहुत ही प्यारी बहन है फरजाना कौसर यूके से, उनके लिए दुआ कीजिएगा। अल्लाह पाक उनका दिया हुआ कबूल करे, उन्हें अच्छी सेहत लंबी ज़िंदगी दे। अल्लाह पाक पूरी फैमिली को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे और अल्लाह पाक उनके कारोबार में खैर व बरकत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो खुद कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। लारेब ऑनलाइन कुरान अकेडमी, वी प्रोवाइड ऑनलाइन होली कुरान क्लासेस through Skype, Zoom, all over the world, time and day at your own choice. Highly qualified male and female teachers, affordable monthly fee. We are teaching 24 hours, audio and video summarized lesson on daily basis. Satisfaction on completion of your course, no age limitations. Basic Qaida, memorization of Quran, Holy Quran with rules, Tajweed, translation and tafsir. Namaz, Kalimats, Dua, 5-day free trial classes. WhatsApp number 92341-1496-126, 92305-699-2192. Skype number 92341-1496-126. Email learnquran787@gmail.com. Skype ID Lareb Online Quran Academy.